I pray if there is any person living in depression here, that depression will be broken by the power of the Holy Spirit. मैं प्रार्थना करता हूँ अगर कोई भी व्यक्ति है जो तनाव में जी रहा है तो वो तनाव आज उनके जीवन से खत्म हो यीशु के नाम में. Amen. Amen. Depression is nonsense. For God's people. परमेश्वर के लोगों के लिए not saying it's not real. Not saying people who are going through it, it's not a real thing for them. But what I'm saying is, oil of gladness is the cure. मैं ये नहीं कह रहा कि जो लोग तनाव से गुजर रहे हैं उनके लिए वो असली नहीं, उनके लिए वो असली बात है, लेकिन आनंद का तेल का अभिषेक उन लोगों के लिए जवाब है. Depression is not your portion. तनाव आपका आपका भाग नहीं है. The Bible doesn't say one third of the kingdom is depression and weariness and heavy burden. The Bible says that the kingdom of God is not eating and drinking, but it is righteousness, it is joy, it is peace in the Holy Ghost. Bible ये नहीं कहती कि परमेश्वर का राज्य तनाव और दबाव और सताव है. Bible कहती है परमेश्वर का राज्य खाना पीना नहीं, लेकिन धार्मिकता आनंद है पवित्र आत्मा में. Amen. Take your eyes off darkness. अपनी आंखें अंधकार से हटा लो. Oh brother, there is so much darkness in the world. Oh भाई, दुनिया में बहुत अंधकार है. What about the light? उस ज्योति का क्या? If there is darkness, there is light. Where will you put your awareness to? अगर अंधकार है तो प्रकाश भी है. आप अपना ध्यान कहाँ रखोगे? Amen. You know, we see these amazing stories about these amazing men and women of God in the Bible from Genesis till Revelation. And whenever I used to read the word, I said, Lord, I long for something like that to happen with me. और जब मैं बाइबल पढ़ता और परमेश्वर के ऐसे अद्भुत लोगों की कहानियां पढ़ता जो उनकी आप बीती थी बाइबल में लिखी हुई, तो मैं बोलता प्रभु मुझे भी चाहिए, मेरे साथ कब होगा ये? We see the glorious miracles, we don't see the time of crisis they were done. हम देखते हैं वो महिमा से भरे हुए चमत्कार जो हुए, पर हम वो नहीं देखते जिस खतरनाक परिस्थिति में उस समय वो थे. Amen. Church, it's high time. कलीसिया, समय आ गया है. We dedicate. You know, some people, Pastor, I don't have time for prayer. समय आ गया, हम समय निकाले. कई लोग बोलते हैं कि मेरे पास समय नहीं है पास्टर प्रार्थना करने के लिए. Yeah, you will never have time for prayer. हाँ, कभी नहीं होगा समय प्रार्थना करने. You will have to make time for prayer. समय बनाना पड़ेगा हमेशा. Amen. Amen. You'll have to make time for prayer. आपको हमेशा समय बनाना पड़ेगा. Like you don't have time for prayer. I'm sorry. You don't have time at all, but you make time for Netflix. In the same way, you will have to make time for prayer. जैसे आपके पास समय नहीं होता तो आप समय बनाते हो Netflix देखने के लिए, ठीक वैसे ही आपको समय बनाना पड़ेगा प्रार्थना करने के लिए. Amen. And I'm telling you, just go to your prayer closet. If you want to sit in a comfortable chair, do that. If you want to kneel down, and then pray, Holy Spirit, help me to pray in spirit and truth, and then see how the Helper will help you. Amen. अगर सच में आपको लगता है प्रार्थना कठिन है, प्रार्थना के लिए समय नहीं है, तो आप प्रार्थना कक्ष जाके बोलें, पवित्र आत्मा मेरी मदद करें प्रार्थना करने के लिए, और फिर देखें कैसे वो सहायक आपकी सहायता करता है. Amen. It's very important. That's where we get our strength from. ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये वो स्थान है जहां हम बल प्राप्त करते हैं. We can get so busy by doing things for Jesus that we don't have time for him. हम इतने व्यस्त हो जाते हैं यीशु के लिए चीजें करने के लिए कि यीशु को देने के लिए हमारे पास समय नहीं होता. Right? The Bible says he chose 12 disciples so that they can be with him. That's our first call, to be with him. Then every ministry that we do comes out of that overflow. Bible कहती है यीशु ने 12 चेले चुने कि वो उसके साथ रहें. ये हमारी पहली सेवकाई है कि हम उसके साथ रहें, उसके बाद जो करना है वो करेंगे. Amen. Our ministry flows out from our intimacy. हमारी सेवकाई करना हमारे उस गहरे रिश्ते में से पैदा होता है. Let me say this. If your ministry is not coming from the place of intimacy, after a while you will grow weary, it will grow dull and boring. अगर सेवकाई जो आप परमेश्वर के लिए कर रहे हैं वो उस गहरे रिश्ते में से उत्पन्न नहीं हो रहा, तो कुछ समय बाद वो ही जो आप कर रहे हैं बहुत भारी और मुश्किल लगेगा. See the early church. Let's see Acts chapter 2. We'll see verses 41 and 42 in the Passion Translation. प्रेतो के काम दूसरा अध्याय उसकी 41वीं आयत Passion Translation से देखेंगे. Those who believed the word that day numbered 3,000. आता है जिन्होंने उसके उसका वचन ग्रहण किया उन्होंने बपतिस्मा लिया, वो 3,000 मनुष्य में थे. They were all baptized and added to the church.
उन सब ने बपतिस्मा लिया और कलीसिया में जुड़ गए. एवरी बिलीवर वॉज फेथफुली डिवोटेड टू फॉलोइंग द टीचिंग्स ऑफ द अपोस्टल्स. हर कोई विश्वासी विश्वास योग्यता से प्रेरितों की शिक्षा के अधीन चल रहा था. आई वॉन्ट यू टू सी द पिक्चर ऑफ चर्च. मैं चाहता हूँ आप कलीसिया की क्या तस्वीर है वो देखें. Their hearts were mutually linked to one another. उन सब के हृदय एक दूसरे से जुड़े हुए थे. Sharing communion, प्रभु साथ में प्रभु भोज लेते. And coming together regularly for what? और साथ मिलकर प्रार्थना के लिए मिलते जुड़ते. How are they meeting? Say regularly. कैसे मिल रहे थे वो? लगातार मिल रहे थे. Prayer was not an option. प्रार्थना करना चुनाव की बात नहीं थी. Because every day believers were slaughtered. क्योंकि हर दिन विश्वासियों को मारा जा रहा था. It is in the place of prayer you receive your strength. क्योंकि प्रार्थना का ही वो स्थान है जहां आप बल पाएंगे. It is that in that place of intimacy where you hear what your father has to say. उस गहरे रिश्ते के स्थान में आप सुन पाएंगे जो आपका पिता आपसे कह रहा है. Amen. And man shall not live by bread alone. When you hear what the father says, it keeps you alive in the spirit. Come on. और मनुष्य केवल रोटी से जिंदा नहीं रहता. जब आप प्रार्थना के उस गहरे स्थान में पिता की आवाज सुनेंगे जो आपसे कहता है, वो आपको जीवन देगा जीने के लिए. Amen. So when people say I pray all the time, and I know we do. I mean, like, we think about the Lord, we meditate, but there is a great importance of separating. Maybe it's 10 minutes, maybe it's whatever that time is, but there is a great power in separating something for the Lord. That's what an offering is. So मैं जानता हूँ कई बार लोग कहते हैं कि मैं तो चलते फिरते हर समय प्रार्थना करता हूँ, मैं तो प्रभु से बात करता हूँ. वो अच्छा है, अपना ध्यान हम उस पर लगाए रखें, ये बहुत खूबसूरत है. लेकिन एक अलग ही महत्व है इस बात का जब हम खास करके उसके साथ समय बिताने के लिए अलग करते हैं. जब वो समय वो वैसा है जैसे हम अपनी भेंट परमेश्वर को देने के लिए अलग करते हैं, वैसे ही अपना समय अलग करते हैं. Can I tell you that you, it's easy to give money in the kingdom. मैं आपको बता दूं, पैसा देना आसान है राज्य में. It's not for everyone. That's a different thing. हर एक के लिए नहीं है वो भी. But it's easy to give money. लेकिन पैसा देना आसान है. And money isn't that precious. और पैसा उतना कीमती नहीं है. You lost money. पैसा गवाया. You can earn it again. दोबारा कमा सकते हो. Much more precious than money is time. पैसे से बहुत ज्यादा कीमती समय है. When you give your time to him, you are offering the most precious thing your life can offer. जब अपना समय उसको देते हो तो अपना सबसे कीमती खजाना दे रहे हो. Amen. You are giving a part of that because what is man's life, right? When you are giving up, when you give him time, you are giving him a part of your life. जब अपना समय आप उसको दे रहे हो तो एक ऐसा भाग दे रहे हो अपने जीवन का जो वापस नहीं मिलेगा. Amen. And I know for some people, I know you can be super busy with your jobs. Some people are commuting and it's busy. But sacrifice some of your sleep. मैं जानता हूँ कुछ लोग बहुत बिजी हैं, बहुत लंबी नौकरी है, आना जाना ट्रैवल में टाइम लग जाता है. अपना थोड़ा सोना कम कर दो, उसका बलिदान दे दो. I know we don't like the concept of sacrifice. मुझे पता है हमें बलिदान का कॉन्सेप्ट पसंद नहीं है. David says, Lord, I will not offer anything to you that has not costed me anything. दाऊद कहता है कि मैं कुछ भी ऐसा नहीं दूंगा जिसका मैंने दाम नहीं चुकाया. Imagine if you knew somebody or your friend who was super tired, who came from office, but he took out time to come and meet you. What will it do to your heart? कल्पना कीजिए आपका एक दोस्त है जो दफ्तर से वापस आया, बहुत थका हुआ है, बहुत लंबा काम करके आया, पूरा दिन निकल गया, और फिर भी समय निकालता है आपसे मिलने के लिए, समय करता है. आपको कैसा महसूस होगा? When you are so tired but still you go into your room and you kneel down before the father, do you think he doesn't see it? जब आप बहुत थके हुए होते हैं, बस टूटकर बिस्तर पर गिरने ही वाले होते हैं, फिर भी आप अपने कमरे में जाकर घुटनों पर आते हैं उसके साथ समय बिताने के लिए, आपको लगता है वो नहीं देखता? Does he not see? क्या वो नहीं देखता? Even you were so tired, but you took out time for him. कि आप बहुत थके हुए थे, फिर भी आपने समय दिया उसको. Amen. I'm not talking about. Don't see it as works. It's not a works. It's relationship. इसको आप काम की तरह ना देखें कि कुछ करना पड़ेगा जी हमें. नहीं, ये रिश्ता है. Amen. You know, like sometimes I'll come so tired, and I'll just lie down, and my wife says, "Talk to me. Would you talk to me?" जैसे मैं बहुत थका हुआ कई बार वापस घर आता हूँ और मेरी पत्नी कहती है बात करेंगे मुझसे.
I'll say, yeah, I'll talk to you. हाँ बात करते हैं. Yes, let's talk. हाँ चलो बात करते हैं. And so many times I've heard the Lord say, I'm waiting for you. और कई बार मैंने पिता को ये कहते हुए सुना, मैं तेरा इंतजार कर रहा हूँ. Will you come talk to me? क्या मुझसे बात करोगे? Am I important? You know, so many times you are calling so many people. कई बार हम बहुत से लोगों को कॉल करते हैं, उनसे बात करते हैं. Our love is really manifested in the time that we give to people. पर हम किस तरह प्यार करते हैं वो दिखता है जब हम लोगों को किस तरह समय देते हैं उसमें. You cannot say, oh, I cannot come to church. Oh, I love you, Jesus. कलीसिया आके ये कहना आसान है, यीशु मैं तुझसे प्यार करता हूँ. Right, but our love is manifested in our sacrificial offering of our time. लेकिन हमारा प्रेम प्रकट होता है जब बलिदान स्वरूप परमेश्वर को अपना समय हम भेज देते हैं. Don't see him as a, some people say, oh, we are in the new covenant. Don't see him as a prayer is not transaction. Do you still talk to your wife in new covenant? Yes, that's relationship. ये ना कहें कि हम तो नई वाचा में हैं, इसको इस तरह से ना देखें क्योंकि ये रिश्ता है. क्या आप अपनी पत्नी से बात करते हैं? आप तो नई वाचा में हैं. Hear this, church. Gifts can be given, but intimacy is cultivated. तोहफे दिए जा सकते हैं लेकिन घनिष्ठता, गहरा रिश्ता बनाना पड़ता है. God can, you can be an excellent preacher, you can preach nice, you can say nice thing, you can, but if you want to have intimacy with the Father, you will have to cultivate it, and it's a process. आप एक अच्छे प्रचारक बन सकते हैं, अच्छा बोलना सीख सकते हैं लोगों के बीच में, लेकिन अगर घनिष्ठता में चलना है तो वो एक प्रक्रिया है जिसको आपको समय देकर बनाना पड़ेगा. But I have a good news. लेकिन आज अच्छी खबर है मेरे पास आपके लिए. Thank you for the thundering silence today. इस घंघोर सन्नाटे के लिए धन्यवाद आज सुबह. Yeah, we are talking about prayer. हम प्रार्थना के बारे में बात कर रहे हैं. It's a topic that the church loves, I know. ये एक ऐसा मुद्दा है जिससे कलीसिया प्यार करती है, मैं जानता हूँ. If Jesus, being God in flesh, if he knew he could not fulfill his ministry without prayer, how much more us? अगर यीशु जो देह में परमेश्वर है वो ये जानता था कि वो अपनी सेवकाई प्रार्थना के बिना नहीं कर सकता पूरी, तो हमें कितना आवश्यकता है. Amen. And again, you know, recently I'll just be vulnerable. In my building, I was just sharing some of the people who were really troubling me for a long time, and I thought I am done with it. For 1.5 years, they've been persecuting me for stuff, and I thought I'm gonna call these guys and I'm gonna just give them a nice sermon. मैं जिस बिल्डिंग में रहता हूँ वहाँ पर कुछ लोग हैं जो 1.5 साल से मुझे जानबूझकर सता रहे हैं, तंग करते आ रहे हैं, और मैंने कभी कुछ नहीं बोला. लेकिन उस दिन मेरा हो गया, मैंने कहा आज तो इनको बुला के मैं इनको अच्छी तरह सुनाऊंगा प्रचार. Yeah, I mean like it was happening for 1.5 year. और 1.5 साल से चल रहा था. And then, yeah, I had decided. मैंने ठान लिया था. Yeah. But then I thought, okay, before I go to talk to them, let me pray. मैंने कहा चलो ठीक है, उनसे बात करने जाऊं उससे पहले मैं प्रार्थना कर देता हूं. And I prayed. और मैंने प्रार्थना किया. And the moment I prayed, जिस घड़ी मैंने प्रार्थना की, this scripture came so strongly in my heart. ये वचन इतना जोर से उठ के मेरे दिल में आया. Bless those who persecute you. उन्हें आशीष दो जो तुम्हें सताते हैं. And you know, I like Lord. मैंने कहा प्रभु. I don't feel like blessing them right now. मैंने कहा प्रभु बिल्कुल मन नहीं कर रहा है इसमें आशीष देने. I want to bless them, but in some other way. मैंने कहा मैं आशीष देना चाहता हूँ किसी और तरीके से इस टाइम. You know what I'm saying is, if we don't pray, we'll lose the tenderness in our heart. मैं ये कह रहा हूँ अगर हम प्रार्थना नहीं करेंगे तो हमारे दिल में जो नम्रता है वो खो देंगे. Because the world is cold. क्योंकि दुनिया बहुत ठंडी है. We're gonna meet mean people. They're gonna do nasty things to us. And if we don't go in our prayer closet to the Father, our hearts are gonna become hard. And we can do ministry from a hard heart. But we are not going to hear his voice. क्योंकि जब हम लोगों से मिलेंगे रोजमर्रा की जिंदगी में तो कठोर चीजें लोग कहेंगे, करेंगे जानबूझ के, जिसके कारण हमारा दिल कठोर हो जाएगा. और उस कठोर दिल से हम सेवकाई तो कर सकते हैं लेकिन पिता की उस घनिष्ठता में ना जाएं तो दिल को नम्र नहीं पाएंगे. I was like, okay, I was like, Holy Spirit, you help me. And then I prayed for them, then I blessed them. And what I'm saying is, I have met so many people, they are doing ministry but carrying super offenses in their heart, because many times we don't go into that place in prayer where the Father can bring transformation in our hearts. तो मैंने कहा ठीक है पिता, तो मेरी मदद करें पवित्र आत्मा,
और फिर मैं उनको आशीष देने लगा। पर मैं ये कह रहा हूँ कि बहुत से लोग हैं जो सेवकाई तो कर रहे हैं पर अपने दिल में नाराजगियां लेकर चलते हैं सालों साल, जिनसे वो बाहर नहीं आते। यू नो, एंड कैन आई टेल यू वन बिगेस्ट साइन ऑफ मैच्योरिटी इज नॉट दैट यू आर डूइंग माइटी साइंस एंड वंडर्स, ऑल्दो आई लव दैट, व्हाट आई एम सेइंग इज मैच्योरिटी इन द किंगडम इज टू लिव एन ऑफेंस फ्री लाइफ। और सब सयाना होना राज्य में सयाना होना ये नहीं कि आप बहुत चिन्ह चमत्कार करते हैं, वो सब अच्छा है, लेकिन असली में जो चिन्ह है सयाना होने का वो ये है जब आप अपने दिल में बिना नाराजगी और ठोकरे लिए जीते हैं। आमेन, आमेन। बिकॉज प्रेयर इज द प्लेस और द ऑल्टर, इफ आई कैन से, वेयर यू कैन ट्रांसफर योर बर्डन, where you can transfer your hurts, where you can transfer your pain, and you can receive mercy. The Bible says, come boldly before the throne of grace in the times of need, so that you can obtain mercy and find grace in the times of need. Amen? क्योंकि प्रार्थना वो जगह है जहाँ पर परमेश्वर की वेदी पर आकर के हम अपने घाव, अपनी चोट उसको देते हैं और वो अपनी चंगाई, अपनी कोमलता हमें देता है। बाइबल कहती है हम अनुग्रह के सिंहासन के सामने साहस से आ जाएं जरूरत के समय में आना जरूरी है ताकि हम उससे वो दया, वो अनुग्रह पाएं। आमेन। एंड सो मेनी टाइम्स वी वांट गॉड टू हियर ऑल दैट वी हैव टू से, और कई बार हम चाहते हैं परमेश्वर वो सब सुन ले जो मैं कहना चाहता हूं, बट वेरी फ्यू टाइम वी हियर व्हाट ही हैज टू से, पर बहुत कम दफा हम सुनना चाहते हैं जो वो कहना चाहता है। आमेन। And when you hear what he has to say, it will transform your heart. और जब आप वो सुनते हैं जो वो कहता है, तब आपका दिल बदलता है। Amen. You know, let's see the scripture. John chapter 6, Jesus. योहन्ना 6. Matthew 6. माफ़ कीजिए, मत्ती 6. We'll read from verses 5 and 6. Are we still alive? पांचवी आयत से पढ़ेंगे। But I have a good news for you before we go into that. एक अच्छी खबर है मेरे पास आपके लिए। You know what's a good news? जानते क्या है? The Lord told me I had a very amazing encounter with the Father, and He told me He's pouring out grace so that we can pray like never before. प्रभु ने मुझसे कहा कि वो उस अनुग्रह को उंडेल रहा है ताकि आज तक जैसे हम प्रार्थना नहीं कर पाए वैसे कर पाएं. And whenever you know that. Whenever we have talked about certain graces, we have seen the manifestation of it in a crazy way. और हम जानते हैं जब कभी हमने किसी अनुग्रह की यहाँ पर बात की है तो उसका प्रकटीकरण, उसका प्रमाण देखा अपने जीवन में पूरा होते हुए। And I'm telling you, FOLJ Church will be a church, will be known as a house of prayer. और मैं आपको बता रहा हूँ, FOLJ कलीसिया प्रार्थना का घर कहलाएगा। Amen. Amen. Even our kids will be kids of prayer. यहाँ तक कि हमारे बच्चे भी प्रार्थना करने वाला जीवन जिएंगे। Amen. Not religious. Genuine. धार्मिक नहीं लेकिन ईमानदारी से, सच्चाई से। Amen. We'll be people of the word. We'll be people of the spirit. हम वचन के और आत्मा के लोग होंगे। Okay, let's see. Jesus saying, and when you pray, not if you pray. और यीशु ये कहते हुए शुरू करते हैं, जब तुम प्रार्थना करो, ये नहीं अगर तुम प्रार्थना करो, नहीं कह रहे। You know, maybe if you have gone to somebody, maybe a chiropractor or somebody, and they say, okay, when you sleep, so they know that because you sleep. It's something that happens every day. In the same way, Jesus is saying, "Hey, when you pray." So, Malish कोई chiropractor के पास जाता है, वो बोलेगा, जब आप सोते हैं, वो इसलिए नहीं कि उसको पता नहीं है कि आप सोएंगे नहीं, उसको पता है आप सोएंगे, इसलिए कह रहा है, जब सोगे, इसीलिए यीशु कह रहे हैं, जब प्रार्थना करोगे। He's not saying if you pray. He's saying when you pray. यीशु ये नहीं कह रहा, अगर प्रार्थना करोगे तो। Prayer is supposed to be our lifestyle. प्रार्थना हमारी जीवन शैली हो जरूरी। Amen. And when you pray, और जब तुम प्रार्थना, you shall not be like the hypocrites. तो ढोंगियों के समान मत बनो। So Jesus is teaching us what is the right and wrong prayer, how to pray and how not to pray. यीशु हमें सिखा रहे हैं क्या सही और क्या गलत प्रार्थना है, कैसे प्रार्थना करना है, कैसे नहीं करना है। You shall not be like the hypocrites. तुम ढोंगियों की तरह मत करना। For they love to pray. क्योंकि उनको प्रार्थना करने से प्यार है। Man, hypocrites love to pray. ढोंगियों को प्रार्थना करने से प्यार है। Thank you for the thundering silence. धन्यवाद इस घंघोर सन्नाटे के लिए। For they love to pray standing in the synagogues and on the corners of the streets. क्योंकि लोगों को दिखाने के लिए आराधनालयों में और सड़कों के मोड़ों पर खड़े होकर प्रार्थना करना उन्हें प्यार है इससे। That they may be seen by men. कि लोग उन्हें देख पाएं। What's the problem? दिक्कत क्या है इसमें? These guys love to pray. इन लोगों को प्यार है प्रार्थना करने से। But Jesus like the problem is. यीशु कह रहा है दिक्कत ये है। They don't want to pray because they love the Father. They pray because they want applause from men.
वो कह रहे हैं कि दिक्कत ये है कि वो प्रार्थना इसलिए नहीं करते कि उन्हें पिता से प्यार है, पर इसलिए प्रार्थना करते हैं क्योंकि लोगों की वाहवाही चाहिए। They want to be seen religious. वो दिखना चाहते हैं कि बड़े आत्मिक धार्मिक लोग हैं। They want people to honor them, so they'll go on the corners of street and they will want everybody to see them and then they'll pray. वो सड़क के मोड़ों पर जाकर हाथ उठाकर प्रार्थना करना चाहेंगे। Assuredly I say to you, they have their reward. मैं तुमसे सच कहता हूँ उनका प्रतिफल उन्हें मिल गया। The good thing is, अच्छी बात यह है, even a hypocritical prayer has reward. एक ढोंगी प्रार्थना का भी प्रतिफल मिलता है। How much more of a genuine prayer? But what is their reward? Their reward is that they will be highly revered of people. तो एक क्या प्रतिफल है इसका कि लोग बहुत आदर करेंगे उनका। तो कितना ज्यादा एक ईमानदार प्रार्थना। But you, अपने पड़ोसी से कहें लेकिन